हेलो फ्रेंड, जय जगन्नाथ। संध्या समय हो गले किसी ना किसी चटपटा हो कि स्पाइसी स्ट्रीट फूड ही खाइबा मन हुए। तो सब बेले तो ऑर्डर करी ऑयली फूड खाइले हेनी ना, से आज आलू टिक्का रेसिपी इवनिंग क्रेविंग प्रिपेयर करिछि। तो घर देखिले आलू सिझा होइके अच्छी, तो सही सिझा आलू को भल भाव से मेश करी से लुण, लंका गुंड, भृसंग पत्र, पियाज, करी पाउडर और कॉर्नफ्लोर दे भल भाव से मिक्स करी गोटे डो बनईदेवे। देन छोट छोट बॉल्स करी चेप्टा सेप दे कम तेलर व्यवहार कर तावारे आलू टिक्का प्रस्तुत करदेवे। आमर रेडी हो गला गरमा गरम आलू टिक्का प्रस्तुत। वीडियो देखि सारी लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करेंगे निश्चित। रेसिपी भल लगी लाइक गोटे देवे और सब्सक्राइब करने को जमी भूली न जाए।